नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम प्रजापति। आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपको ओपियम मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं, और आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। जब भी दिक्कत हो मैं आपके लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो लाता रहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ओपियम मेडिसिन, अफीम जिसको कहते हैं, कच्चे फलों पर चीरा लगाने से दूध जैसा पदार्थ निकलता है। इस रस को गाढ़ा करके टीचर तैयार किया जाता है, यानी पोस्ता का सूखा हुआ दूध होता है। अफीम लेने से मादकता, नींद, मस्तिष्क में उत्तेजना, शरीर में पसीना पैदा करना तथा दर्द दूर करने वाली क्षमता होती है। इसका एक्शन नर्वस सिस्टम पे होता है। किसी व्यक्ति को चाहे कितना भी बड़ा रोग हो क्यों न हो, लेकिन उस रोग के कारण होने वाली परेशानी के बारे में रोगी को कुछ महसूस नहीं होता, रोगी कुछ फीलिंग नहीं कर पाता, उसको निराशा बनी रहती है। वह साधारण व्यक्ति की तरह जीता है। उसे ये पता नहीं होता है कि हमारी तबीयत ऐसा क्यों होती जाती है। तो उस समय इन्हीं लक्षणों को देखकर ओपियम मेडिसिन का प्रयोग करने पर बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है। समस्त बीमारियों में गहरी नींद आना इसका चारित्रिक लक्षण होता है। सभी उपसर्गों में किसी तरह का दर्द न रहना और भारी प्रगाढ़ निद्रा, खर्राटेदार श्वसन, पसीनों से तर रहती है। यह खर्राटे की भी बहुत अच्छी दवा होती है। जैसे मान लीजिए उसको कई दिन, यह जो है कॉन्स्टिपेशन की बहुत अच्छी दवा है। जैसे मान लीजिए उसको कई दिन तक मल नहीं गया, लैट्रिन नहीं गया, फिर भी उसे यह मालूम नहीं होता है कि उसे सो जाना है। उस कब्ज जो है उसको बना रहता है, पेट में गैस से पेट भरा रहना, दर्द करना। मल जो होता है इसका बकरियों यानी मेमनों की तरह काला गोल गोल लेडी की तरह होता है, और यह जो है पेशाब या मूत्र आरंभ होने में देरी होता है। यह पक्षाघात की भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। और जैसे मान लीजिए कि उसका बाउल का रेगुलेटिंग, इसके साथ जैसे कॉन्स्टिपेशन में कई दिन तक लाइटिंग जाने से आपका लाइटिंग ना होना, तो आप इसके साथ ओपियम मेडिसिन भी ले सकते हैं। ये ओपियम बोल रहा हूँ, ये प्लम्बामेटिकम भी 200 में ले सकते हैं, जिससे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। कब्ज में ओपियम मेडिसिन को 200 पेटेंसी में सुबह शाम लेने से बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है। इसके साथ प्लम्बामेटिकम में बॉल रेगुलेटिंग बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है, और पीठ में बैकिक लक्षण भी मिलता है। ऐसे ही मैं आपके लिए नॉलेजेबल वीडियो लाता रहूँगा। धन्यवाद।